दोस्तों मैंने ना अभी अभी अपनी गाड़ी में तेल डलवाया है और मैंने ना बहुत इंटरेस्टिंग सी चीज नोटिस करी, शायद आप लोगों को पता ना हो। यहां से मैंने फ्यूल लिड ओपन करी, देखो ये होता है टैंक, फ्यूल टैंक। और जब डीजल की फ्यूल टैंक को बंद करते हैं ना तो एक ऐसी आवाज आती है, लेकिन इसका मतलब क्या है, आओ गाड़ी में बैठ के सिखाता हूँ। दोस्तों ये जो क्लिकिंग की साउंड आपने सुनी ना, ये होती है फ्यूल टैंक को सील करने के लिए। लेकिन कई बार लोगों के मन में आता है कि इसको 3 बार घुमाना चाहिए या फिर 4 बार घुमाना चाहिए या फिर बहुत बार घुमा दिए तो क्या होगा। इससे होने वाला कुछ नहीं है, ये बस एक सील की तरह काम करता है। ऐसे कुछ सेम मैकेनिज्म आपने रेंच में भी देखा होगा। ये सिर्फ सील टाइट करने के लिए होता है ताकि फ्यूल लिड के अंदर कोई भी डस्ट पार्टिकल या हवा ना चली जाए। इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।